अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक माय यूट्यूब चैनल। उम्मीद करती हूँ आप सब खैर आफियत से होंगे। आज आपके साथ मैं कावे की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। ये कावा उन लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा मौसर है जिन्हें कफ़ का इशू है, थ्रोट इन्फेक्शन है, या बहुत ज़्यादा सीने में रेशा है, या खुश्क खांसी है। उनके लिए कावा बहुत ज़्यादा इफ़ेक्टिव है। और उन बच्चों के लिए जो सांस लेते हुए जिनको विस्लिंग की जिनकी आवाज़ आ रही होती है, ये कावा उनके लिए भी बहुत ज़्यादा मुफीद है। कावा बनाने के लिए हमें चाहिए, मैंने हाफ इंच मैंने दालचीनी ले ली है, हाफ इंच मैंने अदरक का पीस ले लिया और हाफ इंच मैंने फ्रेश हल्दी ले ली है। आजकल फ्रेश हल्दी का सीज़न है तो आप मार्केट से इजीली अवेलेबल है फ्रेश हल्दी। इसके अलावा दो इसमें लौंग डलेंगी और जायफल का एक छोटा सा पीस चाहिए होगा। जायफल अमूमन कुछ इस शेप में होता है, कुछ लोगों को जायफल का पता नहीं होता, ऐसे हार्ड इस शेप में होता है। इसको जब तोड़ेंगे अंदर से वो इस शेप में जायफल निकलेगा। इसको आपने हाफ से भी हाफ है बनिए 1/4 आप कावे में डालेंगे। और एक हमें बड़ी इलायची चाहिए। और कावे के एंड में हम इसमें हनी ऐड करेंगे। किसी भी अच्छी सी ब्रांड का आप शहद ले लें। एक पैन ले लीजिए, इसमें आपने मैक्सिमम 2 से 3 गिलास पानी ऐड कीजिए। इन सब इंग्रेडिएंट्स को हमने इसमें ऐड कर देना है और इसको इतना पकाना है कि ये पानी हाफ रह जाए। हमारा कावा बिल्कुल रेडी हो चुका है। देख आप लोग देख सकते हैं। आप इसको स्ट्रेनर की मदद से मैं इसको कप में डालूंगी। अब इसमें 1 चम्मच हनी ऐड करना है। हमारी ज़बरदस्त जो हमारा कावा है वो रेडी हो चुका है। अब रोज़ क्या करना है कि रात को सोने से पहले ये कावा लेना है और कावा पीने से पहले एक देसी अंडा आप लोगों ने खाना है। देसी अंडा या हाफ बॉयल ले लें या फुल बॉयलर, या आपकी अपनी मर्ज़ी है, लेकिन 3 दिन ये रेगुलर आपने ये जो कावा यूज़ करना है। इंशाल्लाह आपकी खांसी या तो बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी या बहुत ही कम हो जाएगी। इंशाल्लाह उम्मीद करती हूँ आपको मेरी ये वीडियो पसंद आएगी।